प्यारे दर्शकों, आज हम अपने बच्चों को टू लिटिल डिकी बर्ड्स राइम पढ़ाएंगे। टू लिटिल डकी बर्ड्स sat on a wall. One named Peter, one named Paul. Fly away, Peter, fly away, Paul. Come back, Peter, come back, Paul. छोटी सी लड़की इन चिड़ियों के साथ बातें कर रही है। क्या बोल रही है हमें? टू लिटिल डकी बर्ड्स सैट ऑन ए वॉल। दो छोटी चिड़िया एक दीवार के ऊपर बैठी हैं। एक का नाम वन नेम्ड पीटर, एक का नाम पीटर है और दूसरे का नाम वन नेम्ड पॉल, एक का नाम पॉल। एक का नाम पीटर है, एक का नाम पॉल। फिर बच्ची क्या बोल रही है? फ्लाई अवे पीटर। पीटर को बोल रही उड़ जा। फ्लाई अवे पीटर यानी उड़ जा पीटर। फ्लाई अवे पॉल, उड़ जा पॉल। फिर बोल रही है कम बैक पीटर, फिर बुला रही है उनको कम बैक पीटर, कम बैक पॉल। वापस आ जाओ पीटर, वापस आ जा पॉल। टू लिटिल डिकी बर्ड्स sat on a wall. One named Peter, one named Paul. Fly away, Peter, fly away, Paul. Come back, Peter, come back, Paul. Okay, thank you. Have a nice day.